दोस्तों, आज हम बात करेंगे अक्सीर सुरफ़ा की। ये आयुर्वेदिक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्ख़ा है जो काली खांसी और पुरानी खांसी में बहुत ही ज़बरदस्त लाभ पहुंचाता है। ये तिब्बतिया मुस्लिम यूनिवर्सिटी का बनाया हुआ बहुत ही ज़बरदस्त नुस्ख़ा है। जिनको बच्चों को, बड़ों को काली खांसी हो जाती है, काफ़ी दवाई करवाने के बाद भी ठीक नहीं होती है, वो इस दवा को इस्तेमाल करें और बहुत ही कम समय में इस समस्या से छुटकारा पाएँ। ये जो है 10 ग्राम और 5 ग्राम पैक में आती है। 10 ग्राम पैक की इसकी एमआरपी की बात करें